आप अपना होम पर ऑडियो रिकॉर्ड करने के लिए एक अच्छा सा माइक्रोफोन की तलाश में हैं, बस आपका ये तलाश यहीं पे ख़त्म होती है। बिकॉज इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू अ गुड क्वालिटी कंडेंसर माइक्रोफोन through which you can record your voice crystal clear at home for podcasts, voiceovers, Zoom meeting, gaming, singing, YouTube videos, live streaming and much more. Let me tell you one thing, that this is not a sponsored video. Nobody has sent me this product. I have purchased it from Amazon for my personal use. Today at first I am going to unbox this condenser microphone and then take a look how to set up the microphone kit and at last check the recorded audio quality. So this video is going to be an interesting one because I am going to share every detail of this product from its unboxing to sound recordings quality. Hello guys, welcome to my channel. This is Sanjeev from Digital Sanjeev. So let's unbox the microphone, but before that, if you are new, then don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell to never miss an update. Keep watching. ये देखिए माउनो का कंडेंसर माइक्रोफोन जो अभी इस पैकेजिंग के अंदर है। तो चलिए पहले इसका पैकेजिंग को खोल लेते हैं। पैकेजिंग को खोलते ही आपको एक बढ़िया बॉक्स पैक के साथ इस पॉडकास्टिंग माइक्रोफोन किट को देखने को मिलेगा, जिसके ऊपर में माउनो का ब्रांडिंग के साथ मॉडल नंबर AU-A04 भी दिखाई दे रहा है। इस साइड पर प्रोडक्ट का कुछ फीचर्स देखने को मिलता है। बॉक्स की रियर साइड पर प्रोडक्ट की कुछ डिटेल्स भी दिए गए हैं। अब चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और बॉक्स के अंदर क्या क्या है उसको एक बार देख लेते हैं। बॉक्स को खुलते ही पहले आपको ऊपर में इस प्रोडक्ट का यूजर मैनुअल दिखाई देगा। चलिए इसको साइड में रख देते हैं। यह है थैंक यू नोट फ्रॉम माउनो। यह है विंड स्क्रीन फॉर द माइक्रोफोन, जिसको माइक्रोफोन के ऊपर लगवाना है। इसके बाद आता है पॉप फिल्टर, जो मेटल की बनी हुई है। फिल्टर के ऊपर में माउनो का ब्रांडिंग भी दिखाई दे रहा है, जिसमें एक लॉन्ग थ्रेड स्क्रू के साथ एक नॉब भी दिए गए हैं। With a pop filter and a foam windscreen, the condenser mic records your voice and sound crystal clear. नेक्स्ट है शॉक माउंट विच होल्ड्स द माइक्रोफोन स्टेडी। ये भी मेटल की है। अब देखें बॉक्स में से क्या निकलता है। ये है एडजस्टेबल सीजर आर्म स्टैंड, जिसको आप बूम आर्म स्टैंड भी कह सकते हैं। इस स्टैंड के ऊपर ही आपको शॉक माउंट को फिक्स करना होगा। मेटल की है इसलिए बड़ी हेवी लग रहा है। फिनिशिंग भी बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट है टेबल माउंटिंग क्लैंप। इसके ऊपर एक होल दिए गए हैं, जिसके ऊपर आपको बूम आर्म स्टैंड को बैठा के इस पेज को टाइट करके डेस्क के ऊपर फिक्स करना होगा। ये है USB-B to USB-A cable to connect the microphone to your system. ये है cable tie to organize wire. अब निकलते हैं इस किट का खास आइटम, और वो है माउनो का माइक्रोफोन। देखने में बहुत ही बढ़िया लग रहा है। पकड़ते ही एक प्रीमियम सा फील महसूस की जाती है। माइक्रोफोन का फ्रंट साइड पर माउनो का ब्रांडिंग दिखाई दे रहा है। बिल्ड क्वालिटी बहुत ही हेवी है क्योंकि ये मेटल की बनी हुई है। देयर इज एन USB पोर्ट ओवर हियर टू कनेक्ट दिस माइक्रोफोन टू योर PC। फिनिश भी बहुत ही स्मूथ लग रहा है। अब देखते हैं बॉक्स के अंदर अभी कुछ बाकी है या नहीं। हाँ,
ये एक चीज रह गए हैं और वो है सिलिका जेल। अब देखिए बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है, बॉक्स बिल्कुल खाली है। Now let's take a look at all the items that was inside the podcasting microphone kit. Here are some features of this condenser microphone. Maono AU-A04 podcasting condenser microphone kit comes with a condenser mic with 16 mm diaphragm having sample rate of 192 kHz per 24 bit. The mic has also a cardioid polar pattern which reduces noise interference. This kit comes with a pop filter, a windshield and a shock mount. Kit also comes with an adjustable boom arms and tabletop clamp to keep the mic stable. The microphone has USB 2 data port, is easy to connect with your computer, whatever Windows, Mac and Linux operating system. No need for extra driver software, just plug and play. Those are the key features of Maono AU-A04 podcasting microphone kit. So let's quickly set this up and show you what is the final output is going to look like. At first, set table mount clamp on your study or computer desk. इसके लिए आपको क्लैंप के साथ दिए गए इस पेज को आपका टेबल टॉप का थिकनेस के अनुसार ढीला कर लेना है और उसी पेज को घुमा के फिर से इसको टेबल टॉप के साथ अच्छी तरह से टाइट कर देना है ताकि ये ना हिले। ये देखिए क्लैंप एकदम टेबल के ऊपर कस के बैठ गया है। नाउ insert the adjustable boom arm stand right on the hole of the table mount clamp. इसके लिए आपको इस क्लैंप का ये नॉब को घुमा के इसका होल थोड़ा बड़ा कर लेना है ताकि इसके अंदर बूम आर्म स्टैंड फीड हो जाए। ये देखिए स्टैंड इसके अंदर घुस गए हैं। अब इस नॉब को टाइट कर देना है ताकि ये स्टैंड ना हिले। अब इस बूम आर्म स्टैंड को आप कहीं पे एडजस्ट कर सकते हैं आपकी रिक्वायरमेंट के अनुसार। और ये जो दिखाई दे रहा है इसको आपको जो है ऊपर कर लेना है ताकि इसके ऊपर शॉक माउंट को बैठाया जाए। अब शॉक माउंट को सेट करते हैं। इसका इस साइड पर दिए गए इस पेज को बूम आर्म स्टैंड के ऊपर इस थ्रेड वाला रॉड के ऊपर बैठा के पेज को घुमा के टाइट कर देना है कुछ इस तरह से। ये देखिए शॉक माउंट फिट हो गए हैं। अब चलिए माइक्रोफोन को शॉक माउंट के ऊपर सेट कर देते हैं। माइक्रोफोन को सेट करते समय एक बात को आपको ध्यान में रखना होगा और वो है माइक्रोफोन का फ्रंट साइड हमेशा आपका मुंह के सामने होना चाहिए क्योंकि दिस माइक हैज गॉट ए कार्डियोइड पोलर पैटर्न जिसके लिए खाली सामने की आवाज़ को ही ये एक्सेप्ट करता है और आजू बाजू पीछे की आवाज़ को इग्नोर कर देते हैं। माइक को ठीक तरह से बैठाने के लिए आपको शॉक माउंट का दोनों साइड पर दिए गए इस क्लिप को दबाना पड़ेगा और माइक्रोफोन को इसके बीच में इस तरह से बैठा देना होगा ताकि माउनो का ब्रांडिंग आपके सामने रहे क्योंकि ये माइक का फ्रंट साइड है। ये देखिए माइक्रोफोन सेट हो गए हैं। अब चलिए विंड स्क्रीन को माइक के ऊपर पहना देते हैं। Now fix the pop filter to the boom arm stand in order to form a layer between the mic and pop filter. And position it accordingly. Now connect the microphone to the system through this USB B to USB A cable. केबल का ये पार्ट माइक्रोफोन का बॉटम साइड पर दिए गए पोर्ट में लगाना होगा।
दूसरा पार्ट सिस्टम का USB पोर्ट पर लगाना होगा और लास्ट में इस केबल टाई के साथ इस वायर को सेट कर लेना होगा। That's it. That is how you set up the Maono AU-A04 podcasting microphone. अब मैं इस पॉडकास्टिंग कंडेंसर माइक्रोफोन से रिकॉर्ड किए गए साउंड के साथ मेरा स्मार्टफोन से रिकॉर्ड किए गए साउंड को कंपेयर करके आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। लेकिन इससे पहले इस माइक्रोफोन का प्राइस को एक बार शेयर कर लेते हैं। इस माओनो पॉडकास्टिंग कंडेंसर माइक्रोफोन का प्राइस है ₹3000 से लेके 3200 के आसपास, जो आपको ऑनलाइन पर अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट से मिलेगी। जैसे कि इस माइक्रोफोन का बहुत ही डिमांड है, ख़ास करके यूट्यूबर्स के लिए इसका प्राइस भी बहुत ही अप डाउन करता रहता है। जैसे कि मैंने इस माइक्रोफोन को 2744 रुपये में बाई किए थे अमेज़न से, इसलिए बाई करने से पहले आप ज़रूर इसका प्राइस को चेक कर लीजिएगा। प्राइस के हिसाब से ये माइक्रोफोन बहुत ही बजट माइक्रोफोन है, क्योंकि इसका क्वालिटी एक अच्छा खासा प्राइस का माइक्रोफोन से कुछ कम नहीं। तो आप भी अपना होम स्टूडियो बनाने के लिए इस माओनो पॉडकास्टिंग कंडेंसर माइक्रोफोन को इस्तेमाल कर सकते हैं। नाउ लेट्स चेक द साउंड। अभी तक जो आवाज़ आप लोग सुन रहे थे वो मेरा स्मार्टफोन से रिकॉर्ड किए गए आवाज़ था। अभी जो आवाज़ आप लोग सुन रहे हैं वो माओनो AU-A04 से रिकॉर्ड किए गए हैं साउंड टेस्ट करने के लिए। आप लोग शायद इसका अंतर समझ पा रहे होंगे। तो गाइज़, if you find this video was helpful to you, then don't forget to subscribe to my YouTube channel and hit the bell icon ताकि हर नया वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिलते रहे। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय एंड टेक केयर।